اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ تلنگانہ اسمبلی کے بجٹ اجلاس کا اختتام، 13 یوم تک چلائی گئی ایوان کی کاروائی میں 60 گھنٹے اور 58 منٹ تک کام کیا گیا، اسپیکر اسمبلی نے پیش کی تفصیلات۔ تلنگانہ اسمبلی میں بجٹ اجلاس کے آخری دن تلنگانہ میونسپل اور پنچایت راج بل متفقہ طور پر منظور، وزیراعلی کے چندر شیکھر راؤ نے ایوان میں کیا خطاب۔ ریاست تلنگانہ میں اردو گھر کم شادی خانے تعمیر کیے جائیں گے، مجلسی اراکین اسمبلی کی نمائندگی پر نائب وزیراعلی محمد محمود علی نے دیا بیان۔ ساؤتھ زون سے تعلق رکھنے والے راؤڈی شیٹرز کی گئی کاؤنسلنگ، ڈی سی پی وی ستیہ نارائنا نے راؤڈی شیٹرز کو اچھے شہری کی طرح زندگی بسر کرنے کا دیا مشورہ۔ اس زون ٹاسک فورس ٹیم نے غیر قانونی طور پر قوت کی ٹانکس تیار کرنے والی فرضی کمپنی کو کیا بے نقاب، ٹانک کی بوتلیں اور دیگر مٹیریل کے ہمراہ ایک شخص گرفتار۔ حبیب نگر پولیس اسٹیشن سے وابستہ 55 جرائم پیشہ افراد نے خود کو پولیس کے حوالے کر دیا، مانگوڑ بستی میں پولیس کی جانب سے کی گئی فیملی کاؤنسلنگ کامیاب ثابت ہوئی۔ اب خبریں تفصیل سے۔ تلنگانہ اسمبلی کے بجٹ اجلاس کے آخری دن ایوان میں پنچایت راج اور تلنگانہ میونسپلٹی بل کو منظوری دینے کے بعد اسپیکر مدھوسودن چاری نے ایوان کی کارروائی کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا۔ قبل ازیں اسپیکر نے ایوان کی کارروائی کی تفصیلات پیش کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ اسمبلی کا اجلاس 13 روز تک جاری رہا، جس میں 11 بل پیش کیے گئے اور اسے منظوری دی گئی، جبکہ ان 13 دنوں میں ایوان نے 60 گھنٹے اور 58 منٹ تک کام کیا ہے۔ تلنگانہ اسمبلی کے بجٹ اجلاس کے آخری روز ایوان میں پنچایت راج بل اور تلنگانہ میونسپلٹی بل کو متفقہ طور پر منظوری دے دی گئی، جسے وزیر پنچایت راج جوپلی کرشنا راؤ اور وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے پیش کیا تھا۔ بعد ازاں بل کی منظوری کے بعد اسپیکر اسمبلی نے ایوان کی کارروائی کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا۔ قبل ازیں اسپیکر مدھوسودن چاری نے ایوان کی کارروائی کی تفصیلات پیش کرتے ہوئے بتایا کہ تلنگانہ اسمبلی کا بجٹ اجلاس 13 روز تک جاری رہا، جس میں وزیراعلی کے چندر شیکھر راؤ نے 2 بیانات دیے اور ان ایام میں ایوان کی کارروائی 60 گھنٹے 58 منٹ تک چلائی گئی، جس میں 7 سپلیمنٹری سوالات پیش کیے گئے اور 94 مختصر سوالات کے جوابات دیے گئے، جبکہ 11 بلوں کو پیش کرتے ہوئے منظوری دی گئی۔ انہوں نے ایوان میں 29 مارچ تک پارٹی پوزیشن بتاتے ہوئے بتایا کہ ٹی آر ایس کے 82 اراکین، کانگریس کے 17، مجلس اتحاد المسلمین کے 7، بی جے پی کے 5، تلگو دیشم کے 3، سی پی آئی اور مارکس پارٹی کا 1-1 اور ایک آزاد امیدوار نامزدگی میں شامل ہے۔ of the House on 29-3-2018-50. Number of answers to the unstarred questions placed on the table of the House on 29-3-2018-2. Number of answers to SNQs placed on the table of the House on 29-3-2018-7. Number of supplementaries answered 235. Number of speeches made by the members 85. Number of statements made by the Chief Minister 2. Number of resolutions adopted by the House 1. Number of bills introduced 11. Number of bills passed 11. Party position in the assembly as on 29-3-2018. Telangana Rashtra Samiti 82. Indian National Congress 17. All India Majlis-e-Ittehad ul-Muslimeen 7. Bharatiya Janata Party 5. Telugu Desam Party 3. Communist Party of India 1.
Communist Party of India, Marxist 1, Independent 1, Nominated 1, Vacant 2, Total 120. वज़ीर-ए-आला के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना असेंबली में पंचायत राज और तेलंगाना म्यूनिसिपल बिल मुबाहस का जवाब देते हुए बताया कि पंचायत राज बिल मुतारफ करवाना नागुजीर हो गया था, जिसके जरिए ग्राम पंचायत और म्यूनिसिपल्टी में इजाफे के साथ साथ म्यूनिसिपल्टी में भी इजाफा करने के इकदाम करते हुए गिरिजनों की फलाह बहबूद और दही सतह की तरक्की की राह हमवार की जाएगी। उन्होंने अपोजिशन जमातों बीजेपी, तेलुगुदेशम और मार्क्सिस्ट पार्टी पर तनखीद करते हुए कहा कि इस बिल को सेलेक्ट कमेटी को रवाना करने की कोई जरूरत नहीं है। वज़ीर-ए-आला के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना असेंबली में पंचायत राज और तेलंगाना म्यूनिसिपल्टी बिल मुबाहस का जवाब देते हुए कहा कि पंचायत राज बिल मुतारफ करवाना नागुजीर हो गया था, जिसके जरिए ग्राम पंचायत और म्यूनिसिपल्टी में इजाफे के साथ साथ गिरिजनों की फलाह बहबूद और दही सतह की तरक्की की राह हमवार की जाएगी। उन्होंने बताया कि हर ज़िले और हर देहात में एक नर्सरी का क़याम अमल में लाया जाएगा, जबकि कृष्णा और गोदावरी से पानी हासिल करते हुए पानी की सरबराही को भी मुमकिन बनाया जाएगा। वज़ीर-ए-आला ने बताया कि इस बिल की मंजूरी के बाद न सिर्फ पंचायत इदारों में इजाफा होगा बल्कि कम्युनिटी की तरक्की भी होगी। वज़ीर-ए-आला के चंद्रशेखर राव ने अपोजिशन पर तनखीद करते हुए बताया कि अपोजिशन ने हुकूमत के अच्छे काम की सताइश करने की बजाय और तामीरी तजावीज़ पेश करने की बजाय सिर्फ हुकूमत पर तनखीद करने को ही अपना मशगला बनाया है। उन्होंने बीजेपी, तेलुगुदेशम और मार्क्सिस्ट पार्टी की जानिब से पेश करदा मुतालबात को मुस्तरद करते हुए कहा कि पंचायत राज बिल को हर जाविये से गौर करने के बाद ही पेश किया गया, इसे सेलेक्ट कमेटी के हवाले करने की जरूरत नहीं है। पेंट कुप्पनलागा जिल्लेड चेट्लतोनी सरकार तुम्म चेट्लतोनी मुरुगुनीटी गुंतलतोनी पूलिपोयिन इंडलु संवत्सराल तरबडि डेब्रिस तीसेयकुंडा एंदुकुंटुंदी ग्राम पंचायती? చట్టం లేదా? మనుషులు లేరా? అధ్యక్ష, ఈయల పెట్టిన చట్టం ప్రకారం కూడా 1,36,000 మంది ప్రజాప్రతినిధులు పనిచేస్తారు అధ్యక్ష. మంది తక్కువ ఉన్నారంటే అది తక్కువ లేదు. గ్రామ పంచాయతీ వార్డు మెంబర్లే అనుకోండి, మున్సిపల్ కౌన్సిలర్లు అనుకోండి, ఇక సర్పంచులు, ఎంపీటీసీలు, జర్పిటీసీలు, మున్సిపల్ మేయర్లు, చైర్మన్లు అందరు కలిస్తే 1,36,000 పైచిల్కుంటారు అధ్యక్ష. మరి ఇంతమంది శాసనసభ్యులము, శాసన మండలి సభ్యులము, మరి 136,000 స్థానిక సంస్థల ప్రతినిధులు వీళ్ళందరూ ఉన్నారు అధ్యక్ష. 1994 యాక్ట్ ప్రకారమే సెక్షన్ 143 కింద సర్పంచులను తొలగించే అధికారం పెట్టినరు, స్పెషల్ ఆఫీసర్ని పెట్టినరు. చట్టాలు లేవంటే అన్ని మేము పెట్టినవి కొత్తగా పెట్టలే, చాలామంది సభ్యులకు తెలివిగా మాట్లాడినరు. మోస్ట్ ఆఫ్ ద యాక్ట్ పాతదే, న్యూ బిల్ ఎందుకన్నామంటే సంఖ్య పెరుగుతుంది కాబట్టి. రెండవది ఒక క్వాలిటేటివ్ చేంజ్ తెచ్చినాం అధ్యక్ష. ఇంతకుముందు ఒక ఎగ్జిక్యూటివ్ పద్ధతిలోనే కలెక్టర్ రికమెండేషన్ మీద గవర్నమెంట్ చేసేది. అట కాకుండా ఈ బిల్లు యొక్క గొప్పతనం ఏంటంటే, భవిష్యత్తులో ఈ రాష్ట్రంలో కొత్త గ్రామ పంచాయతీ ఏర్పడాలన్నా, కొత్త మున్సిపాలిటీ ఏర్పడాలన్నా, లేదు కొన్ని గ్రామాలు పక్కన మున్సిపాలిటీలను మున్సిపల్ కార్పొరేషన్ కలపాలన్నా సంపూర్ణంగా లెజిస్లేటివ్ రూట్, శాసనసభ ద్వారానే చేయాలి. ఇంకా గవర్నమెంట్ చేయదు అధ్యక్ష, అన్లెస్ శాసనసభ ఎంపవర్ చేస్తే తప్ప అవుట్ ఆఫ్ హౌస్ చేయడానికి లేదు. ఒకవేళ హౌజ్ సెషన్లో లేకపోతే नायब वज़ीर-ए-आला मोहम्मद महमूद अली ने तेलंगाना असेंबली में वक्फ़े सवालात के दौरान पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए बताया कि रियासत भर में 54 उर्दू घर कम शादी खानों के ख़याम के लिए 9,87,00,000 रुपये जारी किए गए, जिनमें से 3 पाए तकमील हो चुके हैं जबकि 31 ज़ेरे तकमील हैं। क़ाबिल अज़ीम मजलिसी अराकीन असेंबली जाफ़र हुसैन मेराज ने रियासत में कितने उर्दू घर कम शादी खाने तामीर किए जा रहे थे और ये कब तक तामीर किए जाएंगे इसके बारे में दरियाफ्त किया, जबकि मजलिसी रुकन असेंबली कौसर मुहीद्दीन ने उनके हलके असेंबली में शादी खाने कम उर्दू घर कायम करने के लिए नुमाइंदगी की। नायब वज़ीर-ए-आला मोहम्मद महमूद अली ने तेलंगाना असेंबली में वक्फ़े सवालात के दौरान पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए बताया कि रियासत भर में 54 उर्दू घर कम शादी खानों के ख़याम के लिए 9,87,00,000 रुपये जारी किए गए हैं और इनमें से 2,30,00,000 रुपये खर्च करते हुए 3 उर्दू घर कम शादी खानों को
تعمیر کو بھی پائے تکمیل کیا گیا ہے، جبکہ 31 زیر تکمیل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مابقی کے لیے بھی بہت جلد کام شروع کیا جائے گا، جس میں مجلسی رکن اسمبلی کوثر محی الدین کا حلقہ کاروان بھی شامل ہے۔ علاوازی مجلس رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے ریاست بھر میں مسلم آبادی والے حلقوں میں اردو گھر کم شادی خانے تعمیر کرنے کا مطالبہ کیا، جبکہ مجلس رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے ان کے حلقہ اسمبلی کاروان میں اردو گھر کم شادی خانے قائم کرنے کے علاوہ محبوب نگر، میدک اور دیگر اضلاع میں بھی اس طرح کے اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا۔ بی جے پی رکن اسمبلی رام چندر ریڈی نے حیدرآباد، رنگاریڈی، میدک اور عادل آباد، جہاں مسلم آبادی زیادہ ہے وہاں، اور ان کے حلقہ اسمبلی خیرت آباد کے علاوہ امبر پیٹ، مشیر آباد میں بھی شادی خانے قائم کرنے کا مطالبہ کیا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آج کا جو ہماری پارٹی کے جانب سے سوال تھا سر، کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ نئے اردو گھر کم شادی خانہ پورے انٹائر اسٹیٹ میں بنانے کے لیے یہ حکومت نے ایشورنس دیا تھا، ہم نے یہ سوال پوچھا تھا، آپ نے کہا کہ ایشورنس نہیں دیا تھا، تو اس کے جو بھی ڈیٹیل ہے، تو جب ایشورنس نہیں دیا تو نے بعد میں جب تھرڈ کوسٹ اس پہ آتا ہے تو اس کے بعد کے جواب میں آ رہا ہے کہ 54 اردو گھر کم شادی خانہ ان در ویریس پلیسز آف دا اسٹیٹ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت 54 شادی خانے بنانا چاہتی ہے اردو گھر کے ساتھ۔ بڑی اچھی بات ہے سر، ہم آپ سے یہی سوال پوچھ رہے تھے کہ یہ جو شادی خانے آپ بنانا چاہ رہے ہیں، اس میں آپ نے کافی ڈیٹیل دیا کلیکٹر وہ سب، یہ کب بنائیں گے ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا آپ سے مطالبہ یہ ہے کہ یہ جو شادی خانے آپ بنانے چاہ رہے ہیں، اگر ہر اسمبلی کانسٹیٹنسی میں جہاں پہ مسلمز لوگ زیادہ رہتے ہیں وہاں پہ آپ اردو گھر کے ساتھ شادی خانہ بنائیں گے تو بڑا اچھا ہوگا، خاص طور سے شہر حیدرآباد کے اندر، سٹی کے اندر جہاں پہ مسلم پاپولیشن زیادہ ہے وہاں پہ ضرور ریکوائرمنٹ ہے اردو گھر کم شادی خانے کی۔ تو میں آپ کے ذریعے حکومت سے یہ مطالبہ کرنا چاہتا ہوں، آپ یہ جو 54 شادی خانے بنا رہے ہیں اس کو جلد سے جلد مکمل کریے اور جلد سے جلد بنانے کی کوشش کریے۔ اس کے ساتھ ساتھ شہر حیدرآباد میں تمام ایم ایل اے کانسٹیٹنسی میں جہاں پہ مسلم پاپولیشن زیادہ ہے وہاں پہ بھی بنائیے، بہت بہت شکریہ۔ جو سابقہ میں 2 سال پہلے شہر حیدرآباد اور ڈسٹرکٹ کے اندر جہاں پر بھی مسلم پاپولیشن زیادہ تعداد میں ہے وہاں پر، اب میں آپ کو ایک دو ڈسٹرکٹ کے نام بتانا چاہتا ہوں، جیسا کہ میدک ڈسٹرکٹ کے اندر اور اسی طرح سے پرانا محب نگر ڈسٹرکٹ، عالم پور ہو یا گدوال ہو، دیگر ڈسٹرکٹ کے اندر گورنمنٹ کی جانب سے پیسے بھی ریلیز ہوئے تھے اور اس کے بعد اس شادی خانہ اردو گھر اور شادی خانے کے لیے لینڈ بھی الاٹ کی گئی تھی، مگر کئی ڈسٹرکٹ اور کئی منڈلز کے اندر جہاں پر مسلم تعداد زیادہ رہتی ہے مگر آج کی تاریخ تک نہ کام چالو ہوا، نہ کوئی شادی خانہ نہ اردو گھر کا کام ابھی تک مکمل ہوا۔ اسی طرح سے میری کانسٹیٹنسی کے اندر حیدرآباد کاروان کے اندر بھی میں 2-3 جگہ لینڈ آئیڈینٹیفائی کیا مگر وہاں پر بھی زمین دیکھ کر گئے کلیکٹر کی جانب سے اور جی ایچ ایم سی کی جانب سے، مگر اس جیو ریلیز نے وہاں آج تک نہ وہاں پر کوئی ایسے آرڈر ریلیز نے میں۔ میں آپ کے ذریعے حکومت کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جلد سے جلد کرے اور مائنورٹی جہاں پر بھی تعداد میں رہتے ہیں تمام چیزوں کو کام کرنے کی ضرورت۔ صاحب، رام چندر ریڈی صاحب، سننا راجہ صاحب نے ہر جگہ شادی خانہ بنانے کا ڈیمانڈ کیا ادھیکشا، اسکیم ایسی ادھیکشا، اس لیے فرسٹ کوشچن نو سر رکھا گیا تھا، یہ آن گوئنگ اسکیم ہے، یہ اسکیم جہاں بھی جاتے ہیں سی ایم صاحب وہاں کانسٹیٹنسی میں اعلان کرنے کے بعد اس کا کام شروع ہوتا ہے۔ ادھیکشا اس مرتبہ کافی اچھی طریقے سے بجٹ جو ہے اب تک جو ادھیکشا 54 شادی خانوں کے لیے 9.87 کروڑ سے جاری کیا گیا ادھیکشا، مگر اس سال کے بجٹ میں اردو گھر شادی خانوں کے لیے 15 کروڑ روپے رکھے گئے ادھیکشا، اور اس سال کا اردو گھر کا بجٹ یہ جو سینکشن ہوتا ہے اردو اکیڈمی کے تھرو کام ہوتا ہے ادھیکشا، مگر کلیکٹر کے تھرو ہوتا ہے ادھیکشا، اس لیے سی ایم صاحب نے اس مرتبہ اردو اکیڈمی کا بجٹ 40 کروڑ رکھا ہے ادھیکشا، اور اس مرتبہ اگر ضرورت نہ پڑنے پر جیسا ہمارے ایم ایل اے کہہ رہے ہیں کہ ہر کانسٹیٹنسی میں کون آئے، رام چرلی صاحب کہہ رہے ہیں سی ایم صاحب شادی مبارک کے لیے 1,116 روپے دے رہے ہیں ادھیکشا، پر شادی خانے میں جانے پر یقیناً بہت بڑا بوجھ پڑتا ہے ادھیکشا، سابقہ حکومتوں نے کبھی بھی اس پر اہمیت نہیں دیا ادھیکشا، کانگریس 57 ایئر میں ادھیکشا 2 کروڑ 32 لاکھ روپے خرچہ ہوئے ٹوٹل، اور ہماری ٹی آر ایس گورنمنٹ ادھیکشا
9 करोड़ 87 लाख रिलीज किया अध्यक्ष, मगर इस साल जितने 54 शादी खानों में 3 कंप्लीट हुए अध्यक्ष, 3 कंप्लीटेड है अध्यक्ष, 13 वर्क अंडर प्रोग्रेस है अध्यक्ष, और 1 वर्क एट भी स्टार्ट हो गया अध्यक्ष, और 37 अंडर टेंडर प्रोसेस में अध्यक्ष, मगर जल्द से जल्द इसे टेंडर लेते हुए हम कलेक्टर्स को हिदायत देंगे अध्यक्ष, और उस कौशल मोहिद्दीन साहब की कॉन्स्टेंसी में भी पैसे सैंक्शन हुए अध्यक्ष, और वहां पर भी बहुत जल्द काम शुरू किया जाएगा अध्यक्ष, जो उसके बाद कहें अध्यक्ष, और इस साल मैक्सिमम शादी खानों पर तवज्जो दी जाएगी, सीएम साहब भी इसके लिए बहुत सीरियस है अध्यक्ष, क्योंकि काफी पैसा हैदराबाद तेलंगाना में ओनली माइनॉरिटी लोगों की शादी के लिए 200 करोड़ का बजट रखा गया अध्यक्ष, पर शादी खाने को जाते हैं तो काफी पैसे लग जाते हैं, बहुत जल्द से जल्द शादी खानों का काम तेजी से शुरू किया जाएगा अध्यक्ष, और बहुत जल्दी जहां पर हो सके, जहां जहां जिस जिस एमएलए के एरिया में मुस्लिम पॉपुलेशन जहां पर है वहां उर्दू का शादी खाना जरूर बनाया जाएगा अध्यक्ष, थैंक यू। वज़ीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी ने तेलंगाना असेंबली में वक्फ़े सवालात के दौरान पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए बताया कि तेलंगाना हुकूमत वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की क़यादत में सरकारी दवाखानों को बेहतर बनाने के इकदाम के साथ साथ 15,000 तिबी अमला जिसमें डॉक्टर्स, जनरल स्टाफ, पैरामेडिकल स्टाफ और दीगर शामिल हैं, तखररात के अमल का आगाज कर चुकी है। काबिल अज़ीम मजलिस रुकन असेंबली कौसर मोहिउद्दीन ने कहा कि उनके हलके असेंबली में दवाखाने का क़याम तो अमल में लाया गया, लेकिन उस दवाखाने में डॉक्टर्स ना होने के सबब मरीजों को मुश्किल पेश आ रही हैं। वज़ीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी ने तेलंगाना असेंबली में वक्फ़े सवालात के दौरान पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए कहा कि तेलंगाना हुकूमत वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की क़यादत में सरकारी दवाखानों को बेहतर बनाने के इकदाम के साथ साथ रियासत भर में 15,000 तिबी अमला जिसमें डॉक्टर्स, जनरल स्टाफ, पैरामेडिकल स्टाफ और दीगर शामिल हैं, तखररात अमल में लाने का आगाज़ कर चुकी है, और हुकूमत ने जिन मेडिकल कॉलेज के क़याम को मंजूरी दी है उनका क़याम जल्द से जल्द अमल में लाया जाएगा, और कारवान हलके में मौजूद दवाखाने में स्टाफ की कमी को दूर करने के भी इकदाम किए जाएंगे। काबिल अज़ीम मजलिस रुकन असेंबली कौसर मोहिउद्दीन ने उनके हलके कारवान असेंबली में मौजूद दवाखाने में डॉक्टर्स की कमी की शिकायत की और बताया कि इससे मरीजों को काफ़ी मुश्किलात पेश आ रही हैं। बीजेपी रुकन असेंबली रामचंद्र रेड्डी ने कहा कि उनके हलके में बेहतर दवाखाना तो कायम कर दिया गया, लेकिन डॉक्टर्स की कमी होने की वजह से मरीजों को मुश्किलात पेश आ रही हैं। हलके कारवान के अंदर पर्नीपुरा हॉस्पिटल के नाम से मशहूर है, साबेखा में एक छोटा यूनिट था जो 2 साल पहले वैद्या विधान वाले उसको टेकअप करे, मगर आज की तारीख में ना वहाँ पर डॉक्टर की सहूलत है ना वहाँ कहीं मेडिसिन की सहूलत है। जहाँ पर कारवान हल्के के अंदर और कारवान की आवाम ही नहीं कई दूसरी इलाकों से भी गरीब आवाम वहाँ पर आकर अपना इलाज कराना चाहती है, मगर वहाँ पर डॉक्टर की सहूलत नहीं कोई और लैब की ज़रूरत है वहाँ पर, और उसी तरह से इतनी बड़ी बिल्डिंग है वो बिल्डिंग का मेंटेनेंस भी डब पड़ा हुआ है। मैं आपके जरिए हुकूमत को बताना चाहता हूँ, 10,000 पोस्टलनु अन्नी रकाल डाक्टर्स कावच्चु पारामेडिकल कावच्चु मिगता जनरल स्टाफ अंत सांक्षन अयिन अध्यक्ष विविध दशल्लो रिक्रूटमेंट प्रासेस मरि तोंदरलोने अवन्नी कूडा कंप्लीट चेस्तां अध्यक्ष, अट्लागे सेकंड एएनएम सालरीस गुरिंचि श्रीनिवास गारु अडुगुतुन्नारु अध्यक्ष, आल्रेडी ముఖ్యమంత్రి గారే 2 సార్లు రీసెంట్గా మొన్న కూడా సభలోనే చెప్పడం జరిగింది వాళ్ళ సాలరీ పెంచుతామని, తప్పకుండా తొందరలోనే నిర్ణయం తీసుకోవడం జరుగుతుంది అధ్యక్ష. అంటే మహబూబ్నగర్ మెడికల్ కాలేజ్ సంబంధించి మెడికల్ కాలేజ్ అయిన తర్వాత వైద్య విధాన పరిషత్ హాస్పిటల్ మెడికల్ కాలేజ్ అయిన తర్వాత మరి అక్కడ ఉన్న స్టాఫ్ కొంత ప్రాబ్లం ఉన్నమాట వాస్తవం అధ్యక్ష, గతంలో కూడా నిజామాబాద్లో ఈ ప్రాబ్లం రావడం జరిగింది, మరి దాన్ని దృష్టిలో పెట్టుకొని మహబూబ్నగర్ మెడికల్ కాలేజ్లో ఇంతవరకు పనిచేస్తున్న హాస్పిటల్లో పనిచేస్తున్న ఈ టీబీవీపీ స్టాఫ్ను అబ్జర్వ్ చేయడానికి సాధ్యాసాధ్యాన్ని పరిశీలించి వారికి తగిన న్యాయం చేస్తాం అధ్యక్ష. ఇప్పటివరకు ఇప్పుడైతే అక్కడే డిప్యూటేషన్ మీద ప్రస్తుతానికి అక్కడే పనిచేయడానికి వీలు కల్పిస్తున్నాం అధ్యక్ష. అట్లాగే హన్వాడ పిఎస్సి అప్గ్రేడేషన్ అడగడం జరిగింది, తప్పకుండా పరిశీలించండి అధ్యక్ష. కోడూరు న్యూ కొత్త ప్రైమరీ హెల్త్ సెంటర్ అడగడం జరిగింది, అది పరిశీలన ఉంది అధ్యక్ష. తర్వాత పట్టణంలోని దూద్ దవాఖాన అనే హాస్పిటల్కి బిల్డింగ్ పాతది ఉంది, దానికి కొత్త బిల్డింగ్ కావాలి అడగడం జరిగింది, అది మంజూరు తొందరలో చేస్తాం అధ్యక్ష.
حبیب نگر پولیس اسٹیشن حدود میں واقع مانگوڑ بستی میں حال ہی میں فیملی کاؤنسلنگ منعقد کی گئی تھی، جس کے نتیجے میں 55 کرمنلز نے خود سپردگی اختیار کر لی تھی۔ انسپکٹر حبیب نگر مدھوکر سوامی نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس چاہتی ہے کہ مانگوڑ بستی سے کرائم ختم ہو جائے۔ انہوں نے کہا کہ مانگوڑ بستی میں پولیس کی جانب سے میڈیکل کیمپس بھی منعقد کیے گئے، کئی افراد کو آدھار کارڈ اور ووٹر آئی ڈی کارڈز بھی دلوائے گئے۔ مانگوڑ کو ایس سی کمیونٹی میں شامل کروا کر انہیں کمیونٹی سرٹیفکیٹ جاری کروانے کے لیے بھی تقریباً 100 سے زائد افراد کے بینک اکاؤنٹ کھولے گئے ہیں۔ علاوہ ازیں مانگوڑ بستی کے ساکنان کو سرکاری اسکیمات سے استفادہ کرنے کی کامیاب ترغیب دی گئی ہے۔ 6 مہینے پہلے افضل ساگر مانگوڑ بستی میں ایک فیملی کو کاؤنسلنگ کرے تھے، اس کے سلسلے میں آلموسٹ آل 55 چور سرنڈر ہوا تھا۔ یہ گاؤں کو اڈاپشن کرنے کے بعد میڈیکل کیمپس اور جاب کرنے کے پروگرامس لے کے کئی لوگوں کو جی ایچ ایم سی میں جاب بھی دلائے تھے اور ہیلتھ کے بارے میں میڈیکل کیمپس بھی لگائے تھے۔ یہ چیزوں میں ان لوگوں کو کوئی فیملی کو آدھار کارڈ نہیں ہے، ووٹر کارڈ نہیں ہے، اس کے لیے آدھار کارڈ اور ووٹر کارڈ بھی دلائے تھے۔ یہ مانگر بستی والے ایک جات پورا ایس سی کمیٹی میں آتے ہیں اور ریونیو آفیشل سے اور بات کر کے کہ سب لوگوں کو، سب کا فیملیز کو، آج 100 لوگوں کو ایس سی کمیٹی سرٹیفکیٹ یہاں پر دلائے تھے۔ اس کے بعد بھی آج سب لوگوں کو آج آندھرا بینک کا امپلائی سے کوآرڈینیشن سے اور ریزرو بینک کا سپورٹ سے آج تھوڑی لوگوں کو بینک اکاؤنٹس اوپن کرے تھے۔ سب لوگوں کو بینک اکاؤنٹ اوپن کر کے ہر ایک فیملی کو دینے کے لیے آج تھوڑا سیمپل میں تھوڑے لوگوں کو دیے تھے۔ اگر بینک اکاؤنٹ ہوئے تو ان لوگوں کو سیلف امپلائمنٹ گروپ میں کوئی گورنمنٹ کا اسکیمس ہے، مدرا لونس ہے، جن جن یوجنا اسکیمس ہے، کئی اسکیمس ہیں ان لوگوں کو۔ کاملینی ہاسپٹل ایل بی نگر کے اندرا آڈیٹوریم میں ٹرافک اور لا اینڈ آرڈر پولیس کے لیے فرسٹ ایڈ ٹریننگ پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر رچہ کنڈا کمشنریٹ کے ٹرافک اور لا اینڈ آرڈر پولیس اہلکاروں نے شرکت کی۔ پروگرام کے انعقاد کا مقصد عالمی سطح پر جاری بلڈ اسٹاپ مہم کو آگے بڑھانا تھا۔ کمشنر رچہ کنڈا مہیش بھاگوت نے ڈائریکٹر کاملینی ہاسپٹل کے ہمراہ مخاطب کیا اور شرکا کو مشورہ دیا کہ وہ انسانی جان کی اہمیت کو جانے اور حادثے کی صورت میں فوری فرسٹ ایڈ دے تاکہ زیادہ خون نہ بہنے پائے۔ انہوں نے کہا کہ 60-70% حادثات صرف اوور سپیڈ، اوور ٹیکنگ کے سبب پیش آتے ہیں، جبکہ 10% اموات کا سبب ڈرنکن ڈرائیو ہوتا ہے۔ ڈی سی پی ٹرافک کے رمیش نائیڈو اور ڈی سی پی ایل بی نگر ایم وینکٹیش شرما بھی اس موقع پر موجود تھے۔ అందర్ సిబ్బంది ఈ ప్రోగ్రాంలో పార్టిసిపేట్ అయినా ఈ హాఫ్ డే ప్రోగ్రామ్ ఈరోజు 200 మా సిబ్బందికి సేమ్ ప్రోగ్రామ్ ప్రతి నెల మన కంటిన్యూ చేస్తూ మన రాజకొండ కమిషనరేట్లో ఉన్న మొత్తం 4000 సిబ్బందికి ఈ ہنمان جینتی کے پیش نظر جمعرات کو ڈی سی پی ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا کی نگرانی میں 200 روڈی شیٹرز اور مشتبہ افراد کی ساؤتھ زون ڈی سی پی آفس میں کاؤنسلنگ کی گئی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈی سی پی نے بتایا کہ ایڈیشنل سی پی کرائم اینڈ سٹ شیکھا گوئل ہنمان جینتی کے موقع پر ساؤتھ زون انچارج ہوں گی۔ وی ستیہ نارائنا نے روڈی شیٹرز کو مشورہ دیا کہ وہ ایک اچھے شہری کی طرح زندگی بسر کریں، ورنہ ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ ڈی سی پی نے کہا کہ ہنمان جلوس کے سلسلے میں پولیس کے معقول انتظامات کیے جا رہے ہیں، جبکہ سی سی ٹی وی کیمروں کے ذریعے کمانڈ کنٹرول روم سے جلوس پر نظر بھی رکھی جائے گی۔ جلوس کے لیے 2 ڈی سی پی، 3 ایڈیشنل ڈی سی پیز اور 1500 پولیس اہلکاروں کے علاوہ آر ایف بھی کی خدمات بھی حاصل کی گئی ہے۔ ڈی سی پی نے کسی بھی طرح کی افواہوں پر عوام کو توجہ نہ دینے کی اپیل کی ہے۔ ہنمان جینتی پروسیشن جلوس ہونے والے، یہ جلوس صبح 8 بجے مترا کلب سے 7 چھوٹا موٹا جلوس کا مل کر ناگل چنتا چار مینار نیا پل سے وہ مین گولی گوڑا مین جلوس کو مرج ہوتا، اور کرمن گھاٹ جو راچکنڈا ایریا سے آتا ہے میر پیٹ سے کنچن باغ مادھنا پیٹ سعید آباد سے کر کے وہ چادر گھاٹ سرور نگر چادر گھاٹ سے وہ کوٹی کا ایریا میں وہ مرج ہوتا،
कोई अनटॉवर्ड इंसिडेंट नहीं होने के लिए हम पूरा एक आईजी जानिब से शिखा गोयल मैडम, दो डीसीपीस, तीन एडिशनल डीसीपीस, आठ एसीपीस, 1500 फोर्स, रैपिड एक्शन फोर्स, गैस स्क्वाड्स, वज्रा, ये पूरा सभी लोग मिलकर हर एक एरिया में लैंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए बंदोबस्त लगाया। जो रेवडी शीटर्स है, बैड हेड्स है, प्रीवियस केसेस में इन्वॉल्वमेंट थे, उन लोगों को भी बुलाया। कोई गड़बड़ करने वाले के साथ नहीं जाना, वो खुद नहीं जाना, किसी के साथ भी नहीं जाना। तो वार्निंग दे चुके हैं, उनको बयान भी हम ले गए। सो आज 200 रेवडी शीटर्स, बैड हेड्स, सस्पेक्ट्स को बुला के काउंसलिंग करेंगे, हर एक मोमेंट्स हम वॉच करेंगे। कोई हो, कोई कम्युनिटी हो, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, अगर पब्लिक सेफ्टी, पब्लिक प्रोटेक्शन, पब्लिक सिक्योरिटी का नुकसान करने के लिए, परेशान करने के लिए, तकलीफ देने के लिए अगर कोशिश करेगा तो उनके ऊपर सख्ती से हम जाएंगे, किसी को हम नहीं छोड़ेंगे। और वो जुलूस कंप्लीट बाहर वापस आके डिस्पर्स होने तक हमारा पूरा सीसी कैमराज पुराना शहर का इमीडिएटली मालूम हो जाता कौन गलती करा, कौन मिचिप करा, कौन कोई गड़बड़ करने के लिए कोशिश कर रहा है। 24 आवर्स कमांड कंट्रोल में मॉनिटरिंग हो रहा है, यहाँ भी रिकॉर्ड हो रहा है, और टेम्पररी वीडियोस कैमरास भी रखा गया, और टेम्पररी सीसी फुटेज कैमरास भी रख दिया। सो बहुत पीसफुल में जा रहा है पुराना शहर। कोई रूमर्स, हम सभी आदमी को, पुराना शहर को रहने वाले सभी लोगों को मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, गुजारिश कर रहा हूँ, और रूमर्स मत मानिए, क्योंकि आजकल फैशन हो गया, वो इमीडिएटली सोशल मीडिया में डाल रहे, किसी कोई हरामी वो बदमाशी करते उनको नहीं मानना चाहिए। अगर कुछ हुआ तो पुलिस को कंफर्मेशन करने के बाद वो मीडिया, सोशल मीडिया जो रिपोर्टर्स है, जो सर्कुलेट करते हैं, उन लोगों की भी गुजारिश है हमारा से वो कंफर्म करने के बाद डालना अच्छा है, क्योंकि ये पूरा रिलेटेड पब्लिक सेफ्टी के लिए, हैदराबाद सेफ्टी के लिए। सो इसीलिए हम पूरा बैड हेड, सस्पेक्ट्स, रेवडी शीट्स को सबको बुला रहे हैं। कल वो परसों शाम तक ये काउंसलिंग, वॉच, मूवमेंट का रिस्ट्रिक्शन कंटिन्यू हो जाता। टोटल कितने रेवडी शीटर्स? 200 रेवडी शीटर्स को आज बुला रहा हूँ। ये हनुमान जयंती की जो रूट है सर, चार मीनार पिटीशन वर्क का, उसकी रियाली सेम रहेंगे? सेम रहेंगे, बिना कोई डैमेज, डिस्टर्ब पेडेस्टल रूट को नहीं करने के लिए हम सोच के थोड़ा हमारा एडिशनल डीसीपी, एसीपी सभी लोग विजिट कर दिया। 10 फीट और थोड़ा वो मोटरसाइकिल जाने के लिए हम रास्ता निकाल दिया जीएसएफ से असिस्टेंस से। रूट कभी भी हम किलवत का और कोई शिया महम हजरत अली बर्थडे सेलिब्रेशंस भी हो रहा है, पहले तारीख को 13 जुलूस है, और फोर्थ को एलिफेंट जुलूस भी है, मौलाला मौलाली जाते ज़्यादा लोग, थाउजेंड्स ऑफ लोग। सो इसीलिए वो रोड पे हम रिकमेंड नहीं करते, मीट चौक, इतेबार चौक, कोटलाली जा, इसीलिए ये कि जो हर एक साल जा रहा है यही रूट। शमसाबाद से मेहदीपट्टनम आने वाली एक कार ने तवाजुन खो देने के बायस पीवी नरसिम्हा राव फ्लाईओवर पिलर नंबर 40 के पास बरखी पोल को टक्कर दे दी, और कार उलट जाने के बायस कार में सवार एक शख्स और उनकी दुख्तर जख्मी हो गए, जिन्हें इलाज के लिए दवाखाना मुंतकिल किया गया। बाद अज़ा क्रेन की मदद से कार को हटाते हुए ट्रैफिक निज़ाम को बहाल किया गया। మా ఫోటోలు ఇస్తారా? మా ఫోటోలు వద్దు.
సరే అమ్మా పాప పక్క మేము కూడా కేసు చేయాల్సి ఉంటుంది. شہر میں ہفتے کو نکالے جانے والے ہنومان جینتی جلوس کے موقع پر بائک ریالی بھی نکالی جائے گی. بائک ریالی کی روٹ کے تعلق سے آج ایڈیشنل کمشنر ٹرافک انیل کمار آئی پی ایس نے چار مینار علاقے کا دورہ کیا اور تفصیلات سے واقفیت بھی حاصل کی. اس موقع پر ڈی سی پی ٹرافک کے بابو راؤ، ایڈیشنل ڈی سی پی ٹرافک تاج الدین احمد، اے سی پی چار مینار ٹرافک ناگنا انسپکٹر سرینواس ریڈی کے علاوہ دیگر عہدیدار بھی موجود تھے. آج میں ادھر اولڈ سٹی پرانی سٹی کی طرف آیا تھا، یہاں پہ ٹریفک کو دیکھنے کے بارے میں، اور ادھر بھی تھوڑا اپنے سب لوگوں میں ٹریفک کے بارے میں اویئرنیس ہونا ضروری ہے، تو اسی کے کنٹیکسٹ میں ہم نیکسٹ ویک کچھ پروگرام بھی لگائیں گے ٹریفک کے بارے میں لوگوں کو اویئرنیس کے لیے. اس کے علاوہ یہ پرسوں ہنومان جینتی کے اپلکش میں مترا کلب سے ایک پروسیشن نکلے گا، تو اس کے لیے تھوڑا ارینجمنٹ دیکھنے یہاں پہ دیکھنے آئے تھے ہم، اس کو فیسلٹیٹ کرنے سو دیٹ پبلک کو زیادہ پرابلم نہ ہو، اسی کے لیے ہم یہاں آئے تھے. ابھی تو جو روٹ ہے وہی رہے گا، ابھی تو اس میں کوئی چینج نہیں ہے. ابھی چار مینار کی روٹ، ہاں ابھی وہی روٹ رہے گا. احسان نگر پولیس اسٹیشن حدود میں آر ٹی اے ویجیلنس عہدیداروں کی جانب سے خانگی بسوں کی تنخیح کی گئی. عہدیداروں نے آر ٹی اے رولز کی خلاف ورزی کرنے پر 10 بسوں کے ڈرائیورز پر مقدمات درج کیے اور 3 خانگی بسوں کو بھی ضبط کر لیا گیا. سہرآباد کے سنت نگر پولیس اسٹیشن حدود میں واقع فتح نگر نالے میں ایک نامعلوم شخص کی ناش دستیاب ہوئی. مقامی عوام نے فوری متعلقہ پولیس کو اس کی اطلاع دی اور پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے نامعلوم شخص کی ناش کو گاندھی ہاسپٹل منتقل کیا، جبکہ اس سلسلے میں مزید تحقیقات جاری ہیں. شمس آباد ایئرپورٹ پر کل شام ایک بڑا حادثہ ٹل گیا، جہاں تفصیلات کے مطابق کل شب 8:55 پر انڈیگو ایئر لائنز کا طیارہ تروپتی سے حیدرآباد آ رہا تھا، لیکن لینڈنگ کے ساتھ ہی اس طیارے کا ٹائر پھٹ پڑا اور رن وے پر ہلکی سی آگ پھیل گئی. تاہم ایئرپورٹ عہدیداروں اور فائر اسٹاف نے فوری آگ پر قابو پا لیا. واضح رہے کہ وائی ایس آر سی پی کی خاتون قائد روجا اسی طیارے میں سوار تھی، تاہم عہدیداروں کی چوکسی سے کوئی بڑا واقعہ پیش نہیں آیا. ایس زون ٹاسک فورس ٹیم نے جی ایچ ایم سی عہدیداروں کے ہمراہ ملک پیٹ کی ایس بی آئی کالونی میں غیر قانونی طور پر قوت کی ٹانکس بنانے والی کمپنی کو بے نقاب کیا. تفصیلات کے مطابق 27 جی منیش غیر قانونی طور پر ایم ایس ہمالیہ لائف لائن نامی ٹانک بغیر کسی لائسنس کے تیار کرتا تھا، جس کے بعد جی منیش کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے ٹانک کی بوتلیں، میٹیریل، مشنری اور دیگر ساز و سامان کو ضبط کر لیا گیا. منیش کو ضبط شدہ سامان کے ساتھ ملک پیٹ پولیس کے حوالے کیا گیا. ایڈیشنل ڈی سی پی ٹاسک فورس چیتنیا کمار نے میڈیا کو تفصیلات بتائیں.
में एक घर के ऊपर रेड कर रहे थे, जिसमें हेल्थ सप्लीमेंट्स और टॉनिक्स के नाम पे थोड़े आइटम्स और थोड़े स्मॉल बॉटल्स में ये मैन्युफैक्चरिंग कर रहे थे। जो भी फूड के रिलेटेड वो FSSAI स्टैंडर्ड्स के ज़रिए रहना और ये ऑथराइज्ड GHMC से ट्रेड लाइसेंस भी रहना। लेकिन अभी प्रिलिमिनरी चेक करें जब यहाँ पे कुछ लाइसेंस नहीं है, जो लाइसेंस था वो भी एक्सपायर हुआ था, ये हम लोग वेरीफाई करने का है। और ये जो सब हेल्थ सप्लीमेंट्स हिमालया लाइफलाइन के नाम पे मैन्युफैक्चर कर रहे हैं ये लोग, थोड़ा हाइजीन एटमॉस्फेयर में करना, क्योंकि ये हेल्थ सप्लीमेंट बीमारी है सो लोग थोड़ा वीक लोगों को ये सप्लीमेंट्स डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं। ये जो भी सही तरीके से प्रॉपरली रूल्स के ज़रिए नहीं मैन्युफैक्चर करे जब, ये वायलेशंस में आएगा। और ये विदाउट ट्रेड लाइसेंस है, GHMC से और कंसर्न डिपार्टमेंट से कुछ लाइसेंस भी नहीं है। इसके ऊपर हम लोग एक FIR इशू यानी लोकल पुलिस को हैंडओवर करने के बाद इसके ऊपर केस बनने के बाद में इन्वेस्टिगेशन में पूरा डिटेल्स आएगा, जिसमें हम लोग 25 लाख का मटेरियल और मशीनरी के साथ ये प्रीमिसेस को अभी सीज कर रहे हैं। DCP साउथ जोन V सत्यनारायणा ने मीडिया को बताया कि हुसैनी आलम पुलिस स्टेशन हदूद में वाक़ मुतनाज़ा मस्जिद के अखबी हिस्से में हाईकोर्ट ने अहकाम दिया था कि सिर्फ पूजा के लिए आर्जी पंडाल लगाया जाए, ताहम वहां पर मुस्तकिल पिलर्स की तामीर का आगाज़ किया गया, जिस पर DCP ने बताया कि वो मस्कुरा इलाके का मुआयना करने के बाद इस सिलसिले में एक रिपोर्ट कोर्ट में पेश करेंगे। DCP के मुताबिक मस्कुरा अराजी का तनाज़ा कोर्ट में ज़ेर दौरा है, ताहम चंद शरपसंद अनासिर और गैर ज़रूरी अफवाहें फैलाने वाले इस मसले को तूल दे रहे हैं। DCP ने इस अराजी से मुतालिक कोर्ट के अहकाम पर अमल करने की बात कही है। जो हुसैनी आलम पुलिस स्टेशन के अंदर तगरीका नाका शाहगंज एरिया में जो डिस्प्यूटेड हनुमान व्यायामशाला और मूर्ति का और मदीना मस्क के बीच में जो डिस्प्यूट हो रहा है, इसके बारे में बहुत बहुत सोशल मीडिया में हर एक मीडिया में न्यूज़ आ रहा है, लेकिन वहाँ रियलिटी अलग है। कुछ लोग जान पूछ कर इधर साइड उधर साइड थोड़ा गलती इश्यूज में थोड़ा रख रहा है। एक्चुअली 36 यार्ड्स का डिस्प्यूटेड लैंड था, कई सालों से ये मूर्ति का पूजा चल रहा है हनुमान जयंती का, तो वर्क बोर्ड में गए, वर्क बोर्ड में कुछ जजमेंट वो मदीना मास्क के मैनेजमेंट कमेटी को एग्निस्ट आया, वो लोग उसमें हाईकोर्ट को गए, ये अलग हिंदू लोग भी गए। अभी ऑनरेबल हाईकोर्ट दिसंबर में एक जजमेंट कर दे दिया, इसमें रेगुलर पूजा कर सकता है, रेगुलर पूजा कर सकता है। एक टेम्पररी पंडाल चार पिलर्स के साथ करने के लिए वो जजमेंट दे चुके हैं, तो वो बोथ साइड्स और लैंड ऑर्डर पुलिस भी वो इम्प्लीमेंट करना है जरूर। अगर कोई ऑब्जेक्शंस कोई लैंड ऑर्डर इश्यू करेगा तो हम सेपरेटली ऑनरेबल हाईकोर्ट को हम निवेदन करेंगे। और एक हियरिंग डेट 18 को दे दिया, लेकिन एक लॉयर वो टिल 18 डेट तक है, ऐसा थोड़ा गलती न्यूज सर्कुलेट कर रहा है, ये करेक्ट नहीं है। वो लॉयर थोड़ा अच्छी तरह से डॉक्यूमेंट सबमिट करके वो लाना है, अच्छा ऑर्डर लाना है। वो आदमी क्या बोल रहा है, दो लोगों को तो अलग समझा रहा है, वो करेक्ट नहीं है। वो अननेसरी लैंड ऑर्डर इश्यू डिसरप्शन होता है, हम देख लिया, हमारा लीगल एडवाइजर को दे दिया, एक्सपर्ट को दे दिया, सभी लोग को दिखाया। वो 18 तारीख ओनली हियरिंग डेट है, जो ऑनरेबल हाईकोर्ट दे दिया टेम्पररी स्ट्रक्चर में पूजा कर सकता है, लेकिन पिलर्स का कोर सपोर्टिंग पिलर्स बोल दिया, तो पिलर्स का भी वो क्या पिलर है, सीमेंट पिलर है कंक्रीट पिलर का करेक्ट मीनिंग नहीं है। लेकिन वो लोग हमारा ये इश्यू हमारा आने तक पहले
वो चार पिलर कंक्रीट का कर दिया, ये भी कोर्ट का वायलेशन है, हॉनरेबल कोर्ट ऑर्डर का वायलेशन कर दिया वो लोग। सो वो हम निकालने के लिए वो पूरा वीडियो कर दिया, ये भी हम हॉनरेबल हाई कोर्ट को सबमिट करेंगे। आप टेम्पररी पंडाल लेकर देने के लिए आप ऑर्डर दे दिए, लेकिन ये लोग थोड़ा कंक्रीट बना के आयरन पोल्स डाल दिया। लेकिन हम नॉलेज में आने के बाद जो कम्युनिटी एल्डर्स सभी लोग आके हमको रिक्वेस्ट कर रहा, हम खुद आईजी का मैडम के साथ जाके वेरीफाई कर दिया, तो फर्दर वो शीट्स परमानेंट का हम अलाउ करा नहीं करेगा नहीं। इट्स मीन टार्पोलिन, वो टार्पोलिन कोई लीव्स पामोलिन ट्रेविस लीव्स का हम करेंगे, जो अभी हम देखने के लिए जा रहे हैं। जो आयरन पोल्स कंक्रीट के कर दिया उनका कोई ताल्लुकत नहीं, वो निकालने के लिए हम कोशिश करेंगे, ये भी हम हॉनरेबल हाईकोर्ट को बताएंगे। तो एडवोकेट का नाम बता सकते हैं? कोई शाहिद बोल रहे, शाहिद वो करेक्ट नहीं है। 18 तारीख तक वो वैलिड है ऑर्डर, 18 तारीख के बाद वो नहीं कर सकता ऐसा बोल रहे कुछ लोग, हमको बोल दिया। अगर बोलेगा तो वो रिकॉर्डेड नहीं बोल सकता है, वो वीडियोग्राफी करेगा तो वो करेक्ट है, दूसरा आदमी करेक्ट है मालूम हो जाता हॉनरेबल हाईकोर्ट को, हॉनरेबल हाईकोर्ट को मालूम है सभी। वो 18 तारीख नेक्स्ट हियरिंग डेट दे दिया जनवरी को, वो रीच हुआ नहीं तो बाद में रीच हो जाता है ये फाइनल। लेकिन हमारा पुलिस का क्या है, मेंटेनेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर, कोई कम्युनिटी इधर साइड उधर साइड अगर कोई वहाँ कोई कुछ गड़बड़ करने के लिए सोचेगा तो हम सख्ती से जाएंगे। जो बोथ साइड से एल्डर से हम टच में है, हमारा एसीपी एडिशनल डीसीपी इंस्पेक्टर उन लोगों को कम्युनिटी के साथ उनको कर दिया चल रहा है, उनका हर एक इंफॉर्मेशन हर एक रियल मीनिंग ऑफ हाईकोर्ट ऑर्डर भी बताया। इस ओपन ऑर्डर आपकी वो फोटोशॉट ले सकता है, किसी एक्सपर्ट लायर को दिखा सकता है, इट्स अ ओपन डॉक्यूमेंट। सो ये जो परमानेंट करने के लिए कोशिश कर रहा व्यायाम साला वो निकाल रहा है, वो भी हम हाईकोर्ट को। वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी ने तेलंगाना असम्बली में वक्फा सिफर के दौरान बात करते हुए शदीद बरहमी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि रियासत और शहर की पुरमन फिजा को शरपसंद और फिरका परस्त अनासिर खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि मल्लेपल्ली मस्जिद में दाखिल होकर तोड़ फोड़ की गई, लेकिन पुलिस सिर्फ एक फर्द को हिरासत में लेते हुए उसे पागल करार दे रही है। उन्होंने इस बात का सवाल किया कि अगर ये पागल था तो मस्जिद को ही क्यों निशाना बनाया गया। अहमद पाशा खादरी ने खातियों को फौरी हिरासत में लेने का मुतालबा किया। मैं होम मिनिस्टर साहब को तवज्जो दिलाना चाहता हूं कि हमारी रियासत में चंद ताकतें हैं जो यहाँ के हालात को बिगाड़ना चाहते हैं। परसों नीलमर के हालात खराब हुए, फिर यहाँ हेरा गड्ढे में मस्जिद पर संगबारी की गई, कल रात में देवरकुंडे के बाद मल्लेपल्ली की मस्जिद पे रात में अशरार ने उसमें घुसकर तोड़ फोड़ की और पुराने मस्जिद की बेहरमती की। टीएसपी साहब फौरी उसको अरेस्ट करे और डिक्लेयर कर दिए कि पागल है। तो पागल को मस्जिदें क्यों मिलते हैं पत्थरे मारने के लिए, माँ बेहरमती करने के लिए? फौरी स्टोरी बनाई जाती है। मैं होम मिनिस्टर साहब से दरख्वास्त करूँगा कि तेलंगाना के अंदर वक्फे वक्फे से शरंगेजी की जा रही है, उस पर कंट्रोल कीजिए और पुलिस के खिलाफ सख्त एक्शन लीजिए। अमन की बहाली में अगर उनका इंतजाम नाकाम हो जाए तो उनको एक्शन लीजिए और अशार को गिरफ्तार करके सख्त से सख्त सजा दे, ताकि हमारे तेलंगाना स्टेट में अमन बरकरार रह सके। शहर ही नहीं मुल्क के कई हलकों में हालात बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। अमन हमको मुकद्दम है, अमन की बरकरारी के लिए होम मिनिस्टर साहब से और हुकूमत से हम दरख्वास्त करते हैं। शुक्रिया। मजलिस रुकन असम्बली मोहम्मद मौजम खान ने तेलंगाना असम्बली में जारी पंचायत राज और म्यूनसिपल्टी बिल पर मुबाहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि मजलिस इन बिलों की तायीद करते हुए इस बात का खैर मकदम करती है कि म्यूनसिपल्टी और ग्राम पंचायत का इजाफे का फैसला बेहतर है। उन्होंने हुकूमत से इस बात की ख्वाहिश की कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात को बरसों तक मुलतवी रखने के तरीक़ेकार में तब्दीली लाने की ज़रूरत है, क्योंकि साबिक में कांग्रेस और तेलुगुदेशम ने हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात को कई साल तक मुलतवी रखा था। डिवोल्यूशन ऑफ द पावर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पंचायत। द एपी पंचायत राज एक्ट 1994 वॉज इनेक्टेड इन अप्रैल 1994
by the then Congress government in elsewise united Andhra Pradesh under the provision of Article 243G and Part 9 of the Constitution added through what is popularly known as the 73 Constitution's Amendment on Panchayat Raj. But the credit for the conducting elections under new Act of 1994 goes to N.T. Rama Rao, who held the election on Panchayat Raj bodies in 1995. Many amendments were brought to the Panchayat Raj Act by the successive Telugu Desam and the Congress government in elsewhere Andhra Pradesh. After the formation of the Telangana state, the TRS government has launched several new schemes and initiatives, and it has now taken up the task of revamping the Panchayat Raj body, especially the Gram Panchayat, with the view of bringing greater Panchayat Raj functionaries for effective delivery of services and commission rules and bylaws, etc. The duties and responsibility of the Panchayat Raj bodies have been clearly defined, and some additional provisions have been incorporated in the bill. Chapter 6 has been added on the constitution, powers and function of the tribunal for the Gram Panchayat. A three-member Gram Panchayat tribunal is to be constituted to hear and decide appeals preferred by any sarpanch or member aggressive by an order to removal passed by the district collector. In the part 5th of the bill relating to the state election commission, provision have been added on the election expenses by the contesting candidates. For the first time, special provision have been added on the panchayat Mandal Praja Parishad and Zilla Praja Parishad located in the scheduled areas, that is the tribal area of the state. The tribal tandas are also upgraded into the Gram Panchayat, and a cluster of such Gram Panchayats will form Mandal Praja Parishad. I fully support the bill on behalf of my part and thank the Speaker Sir for giving me this opportunity. Speaker Sir, points for the discussion of the Telangana Municipal Laws Amendment Bill 2018. I take the opportunity to speak on the Telangana Municipal Laws Amendment Bill brought by the TRS government. The bill seeks to amend the Greater Hyderabad Municipal Corporation Act, the Telangana Municipal Acts and the Telangana Municipal Corporation Act. It may be recalled that Municipalities Act of Municipal Corporation Act were amended in the year 1994 in elsewise Andhra Pradesh to bring them in the line with the provision envisaged under the 74th Constitution Amendments of Nagar Palikas that incorporated Part 9A, Article 243P in the Constitution relation to the municipalities. The Honorable Municipal Minister, Administration Minister has pointed out that Municipal Laws Amendment Bill seeks to merge 136 villages into existing 41 urban local bodies. This includes Shamshabad, Tukriyam Jal, Manikonda, Narsingi, Bandlagula Jagir, Adibatla, Shankarpalli, Tukkugula and Amangal in Rangadi district, Pargi and Kodangal in Vikarabad district, and Jawaharan Nagar, Damaigula, Nagaram, Pocharam, Ghatkesar, Gundla, Pochampalli, Tumkunta, Nizambad, Bujpalli, Pragati Nagar, Kompalli, Borampet and Dundigal in Merchal districts. The existing Nagar Panchayat of the general elections to the unduly delay of the municipal corporations. I may point out that during the previous Congress regime in the elsewhere Andhra Pradesh, the election, the municipal and the Panchayat Raj bodies were held in 2066 and term of these bodies enabled in 2011. However, the election to these bodies were postponed till them government was forced to Supreme Court to conduct. सदर नशीन अखिलियती फाइनेंस कॉरपोरेशन अकबर हुसैन ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि फाइनेंस कॉरपोरेशन की जानिब से करीमनगर और दीगर हलकों में 118 खवातीन को मुफ्त सीविंग मशीन फरहाम की गई हैं। उन्होंने बताया कि सैकड़ों खवातीन टेलरिंग में तरबियत हासिल करने के बाद उनके यहाँ मशीन न होने से वो फिक्रमंद थी, लेकिन वजीर आला के चंद्रशेखर राव की क़यादत में अखिलियती फाइनेंस कॉरपोरेशन की जानिब से 10,000 मालियती सीविंग मशीन मुफ्त सरबराह करते हुए खवातीन को रोजगार से मरबूत किया जा रहा है। माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन में करीमनगर डिस्ट्रिक्ट पुराने डिस्ट्रिक्ट से जो कोटला और मेटपली से जो ताल्लुक़ रखते खवातीन और MLA साहब के लेटर पे उनको दिया गया है। टोटली 118 हम लोग ऑलरेडी दे चुके हैं कोटला मेटपली में, यहाँ ZP चेयरमैन तो उलामा के साहब के और MLA साहब वन खरीब में वो तकसीम करेंगे, क्योंकि इमीडिएटली हमको 10-15
जो ज़रूरतमंद है ख़वातीन को उनको इमीडिएटली आज दिया गया माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन, क्योंकि इसलिए आज अल्हम्दुलिल्लाह ख़वातीन को इसलिए दिया जा रहा है कि ख़वातीन आज टेलरिंग का पूरा ट्रेनिंग करे बाद इन्होंने घरों में बैठ के कई महीने को 5 से 6 हज़ार कमा रहे। ये जिस मशीन अपनी ओनर अपनी ज़ाती मशीन होंगी तो उन लोग 10 से 12 हज़ार कमाएंगे। हुकूमत तेलंगाना चीफ मिनिस्टर साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा कर रहे हैं और उन लोग दुआएं दे रहे कि क्योंकि इस तरह जो माइनॉरिटी फाइनेंस का जो मुतहद आंध्र प्रदेश में मशीन 4 से 4.5 हज़ार मशीन दी जाती है और 60% वसूली की जाती, इस मशीन की खरीदी 10 से 11 हज़ार है और पूरा टोटली 100% हम फ्री दिया जा रहा है। इसलिए कि मेरे माँ बहन जो आज जो सीख रहे हैं उन लोग तहे दिल से शुक्रिया अदा कर रहे हैं और उनके जो भी घर में फैमिलीज़ में भी आज सीखने के बाद 10 से 15 हज़ार कमाए बाद उनका घर खुशहाली से देख रहे हैं। और इसी तरह हमारे चीफ मिनिस्टर साहब और हमारे डिप्टी सीएम महमूद अली साहब और फाइनेंस मिनिस्टर साहब विनोद कुमार साहब का के टी रामाराव साहब हुकूमत का तहे दिल से शुक्रिया कर रहे हैं क्योंकि हम लोग कई हनुमान जयंती जुलूस के सिलसिले में कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार ने कमिश्नर बल्दिया जनार्दन रेड्डी, एडिशनल सीपी ट्रैफिक अनिल कुमार, डीसीपी ईस्ट जोन एम रमेश और डीसीपी ट्रैफिक बाबू राव के अलावा दीगर अहदेदारों के साथ गौलीगुड़ा हनुमान टेंपल में जुलूस के इंतजाम का जायजा लिया। उन्होंने सीसीटीवी कैमरों की कारकर्दगी का भी जायजा लिया। हनुमान जयंती जुलूस हनुमान व्यायामशाला से सिकंदराबाद के ताड़बन में वाक़ हनुमान टेम्पल तक निकाला जाएगा। तरफ से अपील कि बिल्कुल पीसफुल तरीके से एक रिलीजियस फीलिंग के साथ इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करें। हनुमान जयंती का यह फंक्शन है और लॉर्ड हनुमान जैसा हम आप लोग सब जानते हैं, सबसे पहले अगर उनके बारे में लोग सोचते हैं तो आता है डिसिप्लिन, और यह डिसिप्लिन अपने विचार में, डिसिप्लिन अपने एक्शन में हर तरह से दिखना चाहिए और इसका मुझे पूरा उम्मीद है। ऐसे रोल ऐसे मौके पे जो हमारे वॉलंटियर्स हैं, जो हमारे पीस कमेटी के मेंबर्स हैं, जो हमारे ऑर्गेनाइजर्स हैं, खास करके ईस्ट जोन के और नॉर्थ जोन जहां ये दोनों का एरिया ज़्यादा है और सेंट्रल जोन का भी, तो आप सबको मैं पहले से अपील करता हूं कि ये एक ऐसा मौका है जहां सब लोग मिलकर एक ऐसा टीम वर्क दिखाएं जिसमें कि पब्लिक को भी अच्छा लगे। आप लोगों ने अखबार में पढ़ा होगा कि पिछले 20 दिन पहले एक सर्वे में, यह सर्वे जो अमेरिका और इंग्लैंड का एक कंपनी है मर्सर, उस सर्वे में हैदराबाद को इंडिया का नंबर 1 सिटी, मोस्ट लिवेबल सिटी का खिताब दिया गया। तो ऐसे मौके पे जब हम लोग बहुत शान से कहते हैं कि हैदराबाद के रहने वाले हम लोग हैं और यह हैदराबाद इंडिया का नंबर 1 सिटी है, तो इसके अंदर जितनी भी एक्टिविटीज होती है, चाहे वो कोई रिलीजियस प्रोसेशन हो या कोई और भी चीज हो, तो हमेशा जहन में इस बात को रखना चाहिए कि पब्लिक को कम से कम शिकायत का मौका मिले, कम से कम इनकन्वीनियंस हो। हैदराबाद एक ऐसा शहर है जहां आखिर में सुर्खियां एक बार फिर तेलंगाना असेंबली के बजट इजलास का अख्तितम 13 यौम तक चलाई गई ऐवान की कार्रवाई में 60 घंटे और 58 मिनट तक काम किया गया। स्पीकर असेंबली ने पेश की तफसीलात। तेलंगाना असेंबली में बजट इजलास के आखिरी दिन तेलंगाना म्यूनिसिपल और पंचायत राज बिल मुत्तफिका तौर पर मंजूर। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने ऐवान में किया खिताब। रियासत तेलंगाना में उर्दू घर कम शादी खाने तामीर किए जाएंगे। मजलिसी अराकीन असेंबली की नुमाइंदगी पर नायब वजीर आला मोहम्मद महमूद अली ने दिया बयान। साउथ जोन से ताल्लुक रखने वाले राउडी शीटर्स की गई काउंसलिंग। डीसीपी वी सत्यनारायणा ने राउडी शीटर्स को अच्छे शहरी की तरह जिंदगी बसर करने का दिया मशवरा।
ایسٹ زون ٹاسک فورس ٹیم نے غیر قانونی طور پر قوت کی ٹانکس تیار کرنے والی فرضی کمپنی کو کیا بے نقاب، ٹانک کی بوتلیں اور دیگر مٹیریل کے ہمراہ ایک شخص گرفتار۔ حبیب نگر پولیس اسٹیشن سے وابستہ 55 جرائم پیشہ افراد نے خود کو پولیس کے حوالے کر دیا، مانگوڑ بستی میں پولیس کی جانب سے کی گئی فیملی کاؤنسلنگ کامیاب ثابت ہوئی۔ ناظرین روی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روی نیوز یہ اختتام پذیر ہوتی ہیں، روی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔